जी मैं अपना काम ही तो कर रहा हूँ। जी सुन रहे हो? ईथन, ईथन, वॉकर के पीछे जा रहा हूँ। रुको एक मिनट। तुम हेलीकॉप्टर के अंदर कैसे घुसे? तुम्हें हेलीकॉप्टर भी उड़ाना आता है? क्या तुमने हेलीकॉप्टर कहा? अरे भाई तुम हेलीकॉप्टर के अंदर क्या कर रहे हो? मेरी बात सुनो। सुनो, तुम्हें वो दूसरा बम मिला भी या नहीं? ईथन, हम ढूंढ रहे हैं, लेकिन जब तक डेटोनेटर हाथ नहीं लगता बम ढूंढ के कोई फायदा नहीं। हाँ जानता हूँ, मैं ले आऊंगा। गुरुदेव, अगर वो दूसरे हेलीकॉप्टर में है, आप डेटोनेटर कैसे लेंगे? वो मुझ पर छोड़ दो। तुम बम ढूंढो, मैं डेटोनेटर ले आऊंगा। बस भरोसा रखो, बस तैयार है ना? देखो, काफी भारी है, किसी तरह इस वजन को हटाना होगा। वायर्स काटने वाले कटर्स लो। मैं एक डॉक्टर हूँ, कोई इलेक्ट्रिशियन नहीं। अब बच के कहाँ जाएगा? ऊपर की तरफ लो। नहीं, ये नीचे जा रहा है। ऊपर लो, खतरा, ऊपर लो, कोशिश कर रहा हूँ। खतरा। बहन जी, यहाँ कुछ नहीं मिल रहा। मुझे लगता है हम गलत जगह ढूंढ रहे हैं। नहीं। ये क्या कर रहे हो तुम? आपका दिमाग तो सही है, मैं नीचे जाने का जोखिम नहीं उठा सकता। ऊपर लो। ऊपर लो।
बेंजी कहाँ हो? हम फ्यूज तक पहुंचने वाले हैं। जल्द से जल्द अब वो दूसरा बम ढूंढना होगा। तुम इसे रोक नहीं सकती, समझ रही हो ना? वो कुछ नहीं कर सकता। धमाका होते ही ईथन हंट हर उस शख्स को खो देगा जिसे वो चाहता है, जिसकी वो परवाह करता है। इल्सा! इल्सा! इल्सा कहाँ पर हो तुम ये देखना नहीं चाहोगी। इल्सा! कहाँ जाएगा भागकर? नहीं नहीं, बंद मत पड़ना, बंद मत पड़ना। कम ऑन, कम ऑन।